जा रहे हैं अब चिड़ियाघर। अभी मुझे लगता है ये कंस्ट्रक्शन पे है क्योंकि सारे काम यहाँ पे गोरखपुर में लगभग कंस्ट्रक्शन पे है। ये देखिए यहाँ से मैं आपको व्यू दिखा रही हूँ। लगभग गोरखनाथ मंदिर का व्यू मुझे ऐसे थोड़ा सा इसको देख के ये फील आ रहा है। देख सकते हो जू अभी पूरा कंस्ट्रक्शन पे है। लेट्स सी मैं और क्या दिखा सकती हूँ। अभी ये तो ओपन भी नहीं हुआ है बट आई हैव गॉट अ चांस टू गिव यू अ स्मॉल व्यू ऑफ द जू। लेट्स सी क्या क्या है यहाँ पे। कॉन्ट्रैक्टर है आप? कब से काम करा रहे हैं यहाँ पे? कितना टाइम हो गया इस जू का स्टार्ट कराने का? 2 वर्ष हो गया। अच्छा अच्छा। ये कितने एरिया में फैला है अभी ये जू? 27 एकड़ पे पूरा फैला हुआ है। अच्छा अच्छा अच्छा। क्योंकि मैंने जो देखा अभी बाहर से भी काफ़ी अच्छा व्यू है। फाइनली ये कब तक तैयार हो जाएगा? 28 अभी तो क्लियर नहीं कर रहे हैं। अभी क्लियर कर रहे हैं। अभी क्लियर नहीं है। अच्छा अच्छा।